हेलो गाइस, आज हिचकी चैलेंज करेंगे हम सब। डकार चैलेंज में कमेंट आया था कि आप हिचकी चैलेंज कीजिए स्पाइसी, तो उसके लिए देखिए स्पाइसी प्याज पकोड़ा ले लिए हैं, स्पाइसी मैगी ले लिए हैं और ये सादा चावल हिचकी आने के लिए। अब वो झाल लगेगा ये लास्ट में, उसका पहले तो कोई पानी उनी नहीं पीना है। जो इसको पी लिया वो देखते हैं हिचकी के लिए तो इतना आउट हो चुका है, मतलब हिचकी के लिए तो इतना सारा सामग्री बनाए हैं और ये अब खाएंगे हम लोग। देखते हैं हिचकी होता है कि नहीं, पहले हम दोनों टेस्ट क्योंकि करके हिचकी तो सब समय नहीं होता है, तो ट्राई करेंगे हिचकी हो, क्योंकि ये हिचकी चैलेंज है तो इसके लिए बहुत ही चीज लिए हैं। देखते हैं क्या होता है। तो चलिए, आज तो हमको शिव गुरु बचाए, बाप रे इतना झाल, हम तो झाल खाने ही नहीं सकते हैं। हम लोग थोड़ा मोड़ा खाते हैं और ये तो बहुत खाती है। ये तो बहुत झाल खाती है उसका पापा उसकी दादी, हम तो एकदम भी नहीं। हम थोड़ा मोड़ा, ये थोड़ा मोड़ा, तो मेरा तो हालत खराब होने वाला है। देखो गाइस, हाई मीडियम लो एकदम ही लो। तो चलिए शुरू करते हैं हिचकी चैलेंज स्पाइसी। तो देखते हैं कौन क्या खाएगा। हम तो पहले राइस खाएंगे, हम भी, और उसके बाद मैगी है, देखते हैं क्या। उसके बाद पकोड़ा है, जिसको और जो उसके बाद खाना है, जिसको जो खाना है वो खा सकता है, ठीक है। लेकिन ये सभी चीज ही खाना है। देखते हैं जिसको जो खाना है, लेकिन हिचकी लेना है, ठीक है, स्पाइसी। कैसे तो चलिए शुरू करते हैं। अरे वैसे थोड़ी होता, पहले एक को मैगी खाएगा, एक को पकोड़ा खाएगा, तब ना। ना जैसे इच्छा खाओ, जैसे इच्छा खा सकता है। नहीं खाएगा झाल के लिए, ना झाल के लिए सब खाएगा, सभी चीज खाना है। अभी फिलहाल इसको हटा देते हैं, ये सबसे लास्ट में, पहले हिचकी होगा उसके बाद। पहले इसको अब हटा देते हैं, ठीक है। अभी ये पहले खा लेते हैं, ये सभी खाना है। तो चलिए चालू करते हैं वीडियो। लो भगवान बचा लेना मेरे को। देखते हैं हिचकी होता है कि नहीं, ट्राई तो कर रहे हैं। खाली भात खाते आ रहे, चाउमीन कौन खाएगा, मैगी। ये मिर्चा काट लिया, मेरा चम्मच से खाना नहीं है। स्पाइसी झाल पकोड़ा, बाप रे देखिए पूरा मिर्चा भरा हुआ है। देख रहे मिर्चा, बाप रे भगवान। हमको लग रहा मेरा हिस्ट्री होना चालू है। पकोड़ा खाओ तुम, बंदर लोग। गिरा संभाल के खाओ। बहुत झाल, वाह हल्का हो रहा है। देखो इसमें डालें हम गोल मिर्च पाउडर। कितना डाल दे रहे हैं?
चाहिए नहीं, मेरे को नहीं चाहिए। डालना पड़ेगा, हिचकी कैसे आएगा? है मुझे दे दीजिए। मेरा तो हिचकी नहीं हो रहा। मेरा भी नहीं हो रहा। इतना झाल खा लिया, हिचकी हो। गाइस मेरा आने वाला है इसकी वेट। अब आएगा, मेरा गला तक चल गया खाना। और इसकी काल जान हिचकी तो नहीं हो रहा, झाल लेकिन बहुत लग रहा है। मिर्चा लेके आ। मेरा मैगी खत्म होने वाला है, फिर भी हिचकी नहीं आ रहा है। बात और नहीं खत्म। मम्मी का हालत खराब हो गया है। हमको झाल नहीं लगा अभी तक। बहुत झाल बहुत कम है। झाल है ही नहीं। तुम पकोड़ा खाया ही नहीं है। चल पकोड़ा खाओ। पकोड़ा खत्म। और कैसे खाएंगे? झाल है ही नहीं। झाल है। झाल लग रहा है, मेरा झाल नहीं है। हिचकी तो आ ही नहीं रहा। मैगी हिचकी नहीं हो रहा है, झाल बहुत लग रहा है। झाल है ही नहीं। हिचकी कब आएगा? हिचकी नहीं हो रहा है। कोई बात नहीं, होगा। इतना मिर्चा पकोड़ा खा लिए, गाइस हम अभी सूखा राइस खा लिए, गोल मिर्च गुड़ा डाल के खा लिए, हिचकी नहीं हो रहा है। नहीं हो रहा। अभी एक झाल बहुत लग रहा है। पक्का हिचकी होगा, नहीं तो नहीं होगा। हिचकी में डकार हो रहा मेरा भी, हिचकी नहीं हो रहा। मैगी खत्म हो गया था, फिर से लोग मैगी ली है। हम तो इतना गोल मिर्च डाल लिए, गोल मिर्च गुड़ा ना झाल लग रहा है। तो लाइक तुम खाओ, नहीं देंगे। खत्म हो गया। खत्म हो गया। मम्मी सब अपना में डाल दिया। हिचकी लाने के लिए, लेकिन हो ही नहीं रहा हिचकी। अब हमको कहाँ से क्या पता हम क्या खा लिए। झाल लग गया। पकोड़ा। पकोड़ा नहीं है। लेके आना पड़ेगा। अब एक ही तरीका है। सब खा लिया हम लोग, हिचकी नहीं हो रहा। चला ना, देखिए इतना चीज खा लिए,
फिर भी हिचकी नहीं हुआ है। अभी और सूखा भात हम मंगाते हैं, देखते हैं हिचकी हो रहा है कि नहीं, लेकिन झाल बहुत लग रहा है। देखिए हम लोग बहुत चीज़ खाए हैं हिचकी करने के लिए, लेकिन हिचकी हुआ नहीं, डकार हो रहा है खाली, लेकिन झाल बहुत लग रहा है। अभी फिर से हम चावल मंगाए हैं, हम लोग बहुत ही ट्राई कर रहे हैं ताकि हिचकी हो, लेकिन हिचकी नहीं हो रहा है। फिर भी हम लोग फिर से ट्राई कर रहे हैं। अब इसमें हम मिर्चा गुड़ा डालेंगे, लाल मिर्च गुड़ा कुकमिक का, दो वाला दो, देखे होंगे आप लोग। दो वाला नहीं इतना नहीं, दिखाओ, थोड़ा सा देंगे, लो ना। दिखाएं, इतना देखिए नहीं, बेसी नहीं, बस बस बस। कम झाल दिए हैं अभी, क्योंकि बच्चों लोग भी मेरा खाएगा। अभी भी हम खाते हैं, आए हम खाते तो कोई बात नहीं है, लेकिन बच्चा लोग ये खा लेगी, वो खा लेगी। दीदी मम्मी हाँ, देखिए रमैया वस्ता मैया में जो रमैया वस्ता मैया ना, देखिए जो टेक्निक था वो टेक्निक हम चालू किए हैं। देखिए मिर्चा गुड़ा मिला दिए हैं, ट्राई करते हैं इससे भी होता है कि नहीं। इसी में डाल दे रहा है। बोलेगा रुक ना, ले डाल। ओ देवी मैया, ओ दीदी क्या होगा शिवगुरु, गुरु और कब फ्रूटी खाएंगे कब हम फ्रूटी खाएंगे? ना ना, ऐसे टेस्ट ही नहीं आएगा किसी चीज का भी। टेस्ट करने के लिए नहीं, हम लोग हिचकी करने के लिए खा रहे हैं। कितना गंदा टेस्ट। ये टेस्ट करने के लिए थोड़ी ना खा रहे हैं हम। देखिए अब मिर्चा गुड़ा भी डाल दिए हैं, उसको टेस्ट नहीं लग रहा मेरे लड़की को, तो ये टेस्ट करने के लिए थोड़ी ना लिए, हिचकी लेने के लिए लिए हैं। बहुत चीज लेकिन ट्राई करे हिचकी लेने के लिए, लेकिन हिचकी हो नहीं रहा। तो चलिए खाते हैं। बिल्कुल टेस्ट नहीं है यार, उसको टेस्ट चाहिए। बाबा इधर इधर, क्या लगा? बहुत झाल है गाइस, मिर्चा गुड़ा डाल दिए, सोच सकते हैं हिचकी लेने के लिए। ऐसा चैलेंज, बाप रे। कौन कमेंट किया था? आप लोग के बोलने पर इतना झाल हम इतना रिस्क लिए हैं, इतना झाल खा रहे हैं, तो आप आप हमारे वीडियो को जरूर लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर और कमेंट जरूर करें, और वीडियो को थम्स अप दें। बहुत रिस्क लिए हैं आप लोग के चलते, आप लोग के कमेंट के चलते, आप लोग के बहुत झाल है। बहुत डेंजर चैलेंज था, लेकिन झाल मेरे लिए तो कम से कम झाल मंगाना पड़ेगा। डकार हो रहा है, हिचकी नहीं हो रहा, भगवान। पूरा खत्म ही करना होगा, ऐसा कोई बात नहीं, तो कुछ करो। क्यों करें? ठोट जल रहा है अब तो। मम्मी को पूरा कर भागो। ये क्या हो रहा है? अब मेरा माथा घूम रहा है। सबका खत्म हो गया, लेकिन मेरा नहीं हुआ, लेकिन हम खाएंगे भी नहीं। आने खाने चक्रों मत खा बाबा, दरकार नहीं है, बाद में करेंगे। हम जान नहीं हो रहा झाल। स्वीट कर सकते हैं आप। तू पकड़ लिया। उल्टे। आप रोटी खाएंगे? हाँ, आराम से नहीं होगा। सॉरी। हम लोग बहुत झाल खाए हैं, पूरा खत्म करना होगा। चल चल। गाइस बहुत झाल खाए हैं,
लेकिन हिचकी नहीं हुआ है। आई क्विट। क्विट कर दिया। एक क्यूट कर दिया। आपको ही पूरा खाना होगा। बहुत झाल खाए हैं, पूरा खाइए। हिचकी तो हो ही नहीं रहा। आप कितना झाल खाएंगे, कितना रिस्क लेंगे, तबीयत खराब हो जाएगा मेरा। अगले बार हम दोबारा ट्राई करेंगे आप लोग के चलते। अगले बार हम दूसरा कोई चीज़ खाने का रेसिपी में लेंगे। हिचकी नहीं हो रहा, सॉरी। पूरा खत्म करिए। ये पियेंगे हम। आई क्विट। इतना बात छोड़ दिया, लास्ट में खाने नहीं सक रहे। हम तो पूरा खा लिए। टेस्ट है लेकिन। विनर आज की बाप रे, मेरा सर घूम रहा है। इतना झाल खा लिया, सर घूम रहा है। देखिए, और कुछ भी नहीं खाए, पानी भी नहीं पिए हैं, तब से झाल ही खाए हैं खाली। हिचकी नहीं हो रहा है। मैगी में उतना झाल नहीं था, पकोड़ा में थोड़ा थोड़ा झाल था। नाक से पानी भी गिरने लगा। क्रीम लेवल झाल। हाँ। जल्दी जल्दी पी। अभी हिचकी हो रहा, देखो कहाँ हिचकी हो रहा? हिचकी हुआ अभी। बहुत झाल, बहुत डेंजर वाला चैलेंज था, लेकिन मेरे लिए बहुत डेंजर चैलेंज था। मैगी में बिल्कुल झाल नहीं था, पकोड़ा में थोड़ा मोड़ा झाल था। तुम पकोड़ा खाया ही नहीं। मैगी में हरी मिर्च देके इतना झाल किए, मिर्चा का पकोड़ा बनाया प्याज देके, गोल मिर्च गुड़ा दिए, मिर्चा गुड़ा देके चावल खाए, हिचकी नहीं हुआ है। लास्ट चीज एक ही था, लास्ट में इसको खाने पर आना तो मेरा तो टाइम फीस हो जाता। ओ सिब्रू, ये सब इतना झाल चीज खाए हैं। लास्ट में हम लोग पानी उनी तो पिए नहीं थे, अभी पी रहे हैं। देखिए, अभी पी रहे हैं हम। फिर भी झाल नहीं जा इतना, तो मेरा इतना लहर रहा ना, जब हम क्या बोले। तो ठीक है, आप लोग का चलते हम बहुत बड़ा रिस्क लिए हैं, बहुत झाल खाए हैं। तो आप लोग मेरे वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और मेरे वीडियो में और क्या चैलेंज चाहिए और क्या हम नया कुछ कर पाए कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नए चैलेंज के साथ। आप लोग मुझे ढेर सारा कमेंट कीजिए और बताइए हमें वीडियो में और क्या चाहिए और क्या नया नया हम ऐड कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। देखिए, अपना तो पी लिया है और अभी मेरा भी पी रहा है, इतना बदमाश है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। बहुत डेंजर चैलेंज था।